हर कहानी का एक अंत होता है, लेकिन कुछ कहानियां समय से बाहर होती हैं। वो प्रेम नहीं था जो पाया जाए, वो प्रेम था जो खोकर भी अमर हो गया। वृंदावन जहां नाम नहीं पुकारे गए, सिर्फ आंखों ने पहचान लिया। एक थी राधा जिसमें भक्ति थी, और एक थे कृष्ण जिनमें संपूर्ण ब्रह्मांड। और जब दोनों मिले तो प्रेम भक्ति बन गया। उस क्षण वृंदावन ने समय को रोक दिया। राधा राधा